दोस्तों ये बेघर लड़की इन लोगों के कार के पास बैठी होती है, तभी ये लड़की आते ही उसको मारने लगती है। जिसके बाद ये बेघर लड़की रोते हुए कहती है कि मैं तो आपकी कार में रखे पैसों की हिफाजत कर रही थी, और वहाँ से जाने लगती है। और फिर ये लड़का जाता है और कार में पैसों को देखता है तो पैसे सही सलामत पड़े होते हैं। ये लड़का इन पैसों को उठाकर अपने कार की डिग्गी खोलता है और उसमें से एक जूते का बॉक्स निकालता है और उस बॉक्स में जूते के साथ पैसों को रख देता है। फिर ये उस लड़की को आवाज देता है और फिर जूते और पैसों से भरा बॉक्स उसको दे देता है। दोस्तों हमें किसी के साथ भी बुरा नहीं करना चाहिए। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।